सब्सक्राइब कीजिए टेस्टिंग टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाइए टेस्टिंग और रिव्यू वीडियोस देखने के लिए। दिस इज़ हुसैन फ्रॉम टेस्टिंग टेक चैनल और आज मैं आपकी खिदमत में फिर हाजिर हुआ हूँ एक और नई वीडियो लेकर, एक और नया अनबॉक्स लेकर। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। गाइस, यहाँ पर हमारे पास एक प्रोडक्ट है जो कि मैंने Smart.pk से मंगवाया था। ये जो हमारे पाकिस्तान के यूट्यूबर हैं बिलाल मुनीर, उनका ये मतलब उनकी वेबसाइट है, वहाँ से मैंने मंगवाया था। ये भी एक स्मार्ट वॉच है। मैंने सोचा कि इसका अनबॉक्स आपके लिए लेकर आऊँ, इसको देखते हैं कैसा है कैसा नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास मिस्टर चाका मौजूद हैं और इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारे यहाँ पर हमारा फ़िटनेस ट्रैकर देखने को मिल जाता है और इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं। वैसे ये मुझे 1400 का था उनकी वेबसाइट पर, तो मुझे ये पड़ा था मतलब कि शिपिंग के साथ 1650 रुपये का। तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा अगर आपको चाहिए होगा तो ये हमारे पास फिटनेस ट्रैकर है एक। इसके अलावा हमारे पास बॉक्स में कुछ भी नहीं है। इसको देख लेते हैं हम। यहाँ पर हमारे पास एक छोटी सी क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाती है। ये इसकी ऐप डाउनलोड करने के लिए हमारे पास QR कोड है, अब हमने डाउनलोड करनी है। और इसके अलावा जिसको यूज़ नहीं करनी आती वो इसको यूज़ कर सकता है। और इसके अलावा अगर हम अपने फ़िटनेस ट्रैकर की बात करें तो हमारे पास ये इसका बैंड मिल जाता है हमें। और ये हमारे पास छोटा सा फ़िटनेस ट्रैकर है एक। और ये जो है ये काफ़ी हद तक लग रहा है जैसे कि ये Mi Band 2 की तरह है। और ये इसका एक चार्जर है, इसके थ्रू हम चार्ज कर सकते हैं इसको। मैं इसको ऑन करके देख लेता हूँ ऑन होता है या नहीं। तो ये ऑन नहीं हो रहा, मुझे लगता है शायद ये इसके अंदर बैटरी नहीं है। तो मैं इसको पहले चार्ज कर लेता हूँ, उसके बाद आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होता हूँ। ट्रैकर है वो लगा दिया है चार्जिंग पर। तो हम इसके एक बार बॉक्स को देख लेते हैं। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है इंटेलिजेंट हेल्थ ब्रेसलेट। और इसके अलावा यहाँ पे हमें जो देखने को मिल जाता है वो है ट्रैक योर डे एंड नाइट, और कुछ चाइनीज़ में लिखा हुआ है। और इसका यहाँ पर जो है यहाँ पर हमें देखने को मिलता है M2 माई डिवाइस माई लाइफ। और मेरे ख्याल से जो इसका मॉडल है वो M2 है, कंफर्टेबल। और इसके अलावा हमें यहाँ पर कुछ कंसाइज फैशन स्टाइल, और हमें राइट साइड पर जो देखने को मिलता है वो हमें यहाँ पर जो है यही देखने को मिलता है कंसाइज फैशन स्टाइल। और अगर हम इसके लेफ़्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर ये हमें नोटिफिकेशन शो कर देता है, हमें टाइम बता देता है जो यहाँ पर बताया जा रहा है मुझे। और डे एंड नाइट वॉकिंग हमारी बताता है कि हमने कितने स्टेप्स किए हैं। उसके अलावा ब्लूटूथ है, हार्ट रेट है। और ये मेरे ख्याल से जो है वो बिल्कुल खाने पीने का है, लेकिन मेरे ख्याल से ये तो नहीं बताता होगा ये कि आपने कितनी कैलोरीज खाई हैं और कितनी बर्न की हैं। और बैक साइड पर हमें लिखा होता है चेक आउट ऑल 4 फ्लेवर्स, मतलब कि इसके 4 इसके कलर्स हैं, जिसमें ये है एक ब्लैक है, एक येलो है, एक ब्लू है और एक रेड है। इसके अलावा गाइज़ यहाँ पर जो है हमें इसके फ्रंट साइड पर जो है हमें देखने को मिलता है अपना जो बटन है, या हमें टच जो हमारा पैड है वो देखने को मिलता है। और बैक पर कुछ सेंसर मिलता है जो कि हमारे इसको सेंस करता है कि हमारा कितने ब्लड प्रेशर है और कितना हार्ट रेट है, इसको सेंस करता है। तो गाइज़ मैं अपने उसको उतार लेता हूँ और आपके सामने फिर एक बार हाजिर होता हूँ। तो गाइज़ ये हमारा यहाँ पर फ़िटनेस ट्रैकर है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। और जो यहाँ पर जो फ़िलहाल इसकी क्वालिटी, मुझे इसकी वायर की क्वालिटी मिल रही है वो मुझे काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है यहाँ पर। और अगर आप इसको देख सकें तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने को मिल रही है। और यहाँ पर अगर मैं अपने फ़िटनेस ट्रैकर की बात करूँ तो फ़िटनेस ट्रैकर भी काफ़ी खूबसूरत है देखने में। ये यहाँ पर शो कर रहा है
यहाँ पर फ़र्स्ट ऑफ ऑल ये हमें शो करता है हमारा टाइम क्या हो रहा है इस टाइम। ये बैटरी शो कर रहा है इस टाइम, ये टाइम शो कर रहा है, और ये हमने कितना अपना फीट या कितने हम स्टेप्स चले हैं आज के दिन, और इसके अलावा ये हमारा कितने किलोमीटर चले हैं हम, और ये हमारी कैलोरीज़ कितनी बर्न की हैं हमने, और ये हमारा हार्ट रेट बताएगा यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे ये ब्लड प्रेशर बताएगा कि ब्लड प्रेशर हमारा कितना है। और इसके अलावा यहाँ पर बस यही इसके ऑप्शंस हैं। तो जल्दी से मैं इसको सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ। और इसकी क्वालिटी गाइस मुझे बहुत अच्छी लगी है। अगर पर्सनली स्पीकिंग मैं आपको बताऊँ, इसकी क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी है। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप smart.pk की वेबसाइट से जाकर इसको बाय कर सकते हैं। और इसकी जो मुझे लगता है इसकी जो बैटरी बैकअप है वो भी लास्ट टाइम जो मैंने रिवर सॉन्ग का बैंड अनबॉक्स किया था और उसके आपको रिव्यूज़ दिए थे वो ये था कि उसके कम से कम मतलब कि 4 दिन तक वो चलता था। तो ये जो है इसका कहीं पर लिखा नहीं हुआ कि कितने दिन तक चलेगा। तो लेकिन जो यहाँ पर मुझे उम्मीद है वो यही है कि ये ना 3-4 दिन तो ये भी कर जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही गाइस। आज हमने एक अनबॉक्स किया इंटेलिजेंट हेल्थ ब्रेसलेट, ये M2 इसका मॉडल है। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं रिकमेंड करूँगा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ताकि आपको आने वाली ऐसी ही वीडियोज़ मिलती रहें अच्छे और बुरे प्रोडक्ट्स की। आज की वीडियो में बस इतना ही। दिस इज़ हुसैन साइनिंग ऑफ। अल्लाह हाफिज़।